मैं व्लॉग पहला व्लॉग बना रहे हैं। जब हिलेगा वो ऐसे पकड़े ऐसे खींच दूंगा। मक्की दी रोटी दे नाल मूली वाली जिहड़ी ओह रोटी बनदी है ना बड़ी स्वाद आ जाना। अच्छा हां भांडे जरूर पए ने पर मेरा चीज नहीं हैगा भांडे मंजन। आ देखो इतनी सोहनी सोहनी कड़वियां ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਾਲੂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾਉਗੀ। ਪਾਣੀ ਨੇ ਹੁਣ ਫੋਨ ਫੜ ਲਿਆ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਜੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਕਿਆ ਚਿਪਚੂ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕੋਲ? ਪਾਣੀ ਬਹੁਤ ਦੁਖੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸੌਣ ਦਾ ਵੀ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सुधांशु गॉड। और आप सबको ये टाइटल से पता चल ही गया होगा कि ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है। एक्चुअली ये व्लॉग 30 व्लॉग्स के बाद आ रहा है क्योंकि ये आज से सवा साल पहले शूट हुआ था और उस टाइम पे मेरे को इतनी अच्छी तरह से एडिटिंग नहीं आती थी एंड उसके बाद ये डाटा मिसप्लेस हो गया। तो अब इस व्लॉग को एडिट करते हैं और देखते हैं ये व्लॉग कैसा बनता है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुधांशु गॉड और ये मेरा पहला व्लॉग है। इसमें मैं ट्राई कर रहा हूँ कि कुछ भी करूँ। नो डाउट यार, बड़ा अजीब सा लग रहा है कैमरे को ऐसे सामने लेके बातें करना, लेकिन आज मेरी बेटी वाणी का पेपर है तो ऑनलाइन पेपर की उसको शीट्स आ गई हैं, अभी वो पेपर देगी और मैं उसके एग्ज़ाम ड्यूटी पर रहूँगा। कल क्या हुआ था वाणी आपका? कल दांत निकल गया था। पापा ने कैसे निकाला था दांत? फिर और फिर पापा ने ऐसे ही खींच लिया। ये है मेरी बॉटी शैली। कोई नहीं का अच्छा। मैं व्लॉग पहला व्लॉग बना रहे हैं। मैं एग्जाम ड्यूटी पे खड़ा हुआ हूं वाणी ताकि चीटिंग ना कर सके। वाणी का दुध ने छाड़ता वाणी ने ते क्या सुंदर मुक्की नहीं कसुंड मुक्की। आ देख लो जालिम माँ कहनी कसुंड मुक्की करो, देख लो हालात देख लो। जो आगे फूल दे रही है वो। अच्छा ठीक है, गुस्सा ना करो यार। मैं ना कब्बा स्वभाव का टीचर है, समझ गई? मैं कब्बे स्वभाव का टीचर है, मैं जमा चीटिंग नहीं करन देनी हैगी कोई भी। वो मैं आप पेपर कर देना तेरा। डेट 1/2/12 एंड 12 ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ 12 ਵੇ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ 12 ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ 12 ਹੁੰਦਾ, 12 12 ਸਿਖਾ ਦੋ ਫਿਰ ਉਹ ਸਹੀ ਆ। ਆਵਾ ਨਹੀਂ ਲਿਖ ਉਹ ਯਾਰ ਪੇਪਰ ਦੇ ਲੈ, ਤੇਰਾ 10:30 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਪਡੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਪਿਆਜ਼ ਤੇ ਆਹ ਮੁੱਲੀ ਕੱਟਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਮੁੱਲੀ ਦੀ ਹਾਲਾਤ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾੜੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੁੱਲੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਢਿਲਕੀ ਢਿਲਕੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਹੁਣ ਮੁੱਲੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਵੱਢ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਐਵੇਂ ਵੱਢਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਚੋਪਰ 'ਚ ਘੁਮਾ ਦੇਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਬਣਨਗੇ ਮੁੱਲੀ ਦੇ ਪਰਾਂਠੇ। ਉਹ ਬਈ ਉਹਦੇ ਤਾਂ ਆਟਾ ਵੀ ਪਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਮੱਕੀ ਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁੱਲੀ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਰੋਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨਾ ਬਈ ਸਵਾਦ ਆ ਜਾਣਾ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰਨ ਦਾ ਆਹ ਦੇਖੋ ਟੀਚਰ ਦਾ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਟੀਚਰ ਨਾ ਫੋਨ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਰੰਗੇ ਹੱਥ ਫੜ ਲਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮ ਡਿਊਟੀ 'ਤੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੇ ਹੈਗੇ, ਸਮਝ ਗਏ? ਜੇ ਉਹਨੇ ਪਾਸ ਹੋਣਾ ਵੀ ਹੋਊਗਾ ਨਾ ਤਾਂ ਵੀ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਊਗੀ। ਮੈਂ ਕਰਾਤਾ ਕੁਛ, ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਵਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਸਿਰਫ। ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ ਹੁਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਕਲਾਸ ਵੀ 10:30 ਹੈ, ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਹਲੇ ਪਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਵੋਟੀ ਕੋਲ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲ ਜਾਓ ਘਰੋਂ, ਡਿਸਟਰਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੇਪਰ ਦੇਣ ਤੋਂ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕਿ ਉਰੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਹਾਂ ਭਾਂਡੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪਏ ਨੇ ਪਰ ਮੇਰਾ ਜੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਭਾਂਡੇ ਮਾਂਜਣ ਦਾ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਇੱਕ। ਇਹ ਐਤਕੀ ਦੀਵਾਲੀ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸੇਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਦੀਏ ਵਗੈਰਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਕਲਾਕ੍ਰਿਤੀ ਸ਼ਾਲੂ ਦੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਪੋਟ ਹੈ, ਕਿਸ ਦਾ ਔਡਰ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਬਣਾਇਆ। ਆਹ ਦੀਆਜ਼ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਲੈਦਾ ਵਲੌਗ ਬਣਾ ਰਿਹਾ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਸੋਹਣੀ ਕੜਵੀਆਂ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਲੂ ਨੇ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦਾ, ਵਾਰਨਿਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਸ ਕਲਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਦਾ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਇੱਧਰ ਰੋ ਮਟੀਰੀਅਲ ਹਾਲੇ ਪਿਆ ਸਾਰਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਸੁੱਕੇ ਪਏ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਾਲੂ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਬਣਾਊਗੀ। ਆਪਣਾ ਆਹ ਵਾਲੀ ਦੀਵਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੋਮ ਵਗੈਰਾ ਭਰ ਕੇ
जो किसी कुछ चाहिए हो दस दौ कोई ब्लॉग के कमेंट कमुंट कर दौ पेपर कर लिया है हूँ लेटी पई है ये कैसे क्या करना है ले रखा हुआ सबको दिखाना है क्या दिखाना है सबको दबा दिया कुछ हैंडी में पीछे करो ना फिर यहाँ से हेलो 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 आपकी उंगली आ रही है हाँ वो इधर दिखाना चाहती हूँ बानी ने हुन फोन फड़ लिया है तो नू जे कुछ नहीं दिख रहा था मेरा कोई कसूर नहीं हैगा ए ए ए ये शरारती बच्चा यही है शरारती बच्चा पापा शरारती करते चुके कौन सा दांत हिल रहा एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड दिखा अरे यार तूने उंगली की हुई है आगे ना दिख नहीं रहा ये भी ना मैं ऐसे पकड़ के निकाल दूंगा चली बनी देख तो सही मैं ऐसे पकड़ूंगा ये ऐसे पकड़ के देख तो सही आंखें तो खोल जब हिलेगा वो ऐसे पकड़ के ऐसे खींच दूंगा ऐसी कल कैसी खींचा था मैंने आ भाई बन गई मक्की की रोटी के नाल ना मूली वाली आह नाले घ्यो नाले अचार आह स्वाद आ गया मक्की की रोटी जी खाधी आप नींद आ रही है रज के हूँ क्लास में ले आया सवेजरे तो उठा हुआ वाणी कहती मेरी वीडियो बनाओ ये टीवी देखती है अज जब देखो इन फोन चाहिए या टीवी चाहिए कार्टून दिखाई जाओ इस तो बस होर कोई कम नहीं या अखा कढ़वा लो यह जे एक्सप्रैशन दवा लो बस थोड़ी देर सोईए हूँ अड़ जा दुष्ट बच्चा सो नहीं दिंदा मैनू हर बंदे सोन का भी हक नहीं है सरप्राइज वीडियो तो मेरा फ्रेंड आ गया है तो शालू ट्यूशन पढ़ा रही है मैं फिर हूँ फिर वो रोटियां बना रहे हैं ये काम भी अपन आता है हाँ कर चुके हैं अपना रोटी तैयार अगले लिए जो कुछ भी सीगा करे क्योंकि हम शालू तसी नहीं रहे बाकी पा दें मुंडे को ये है साडा आशीष कोई नहीं गा वीडियो बना रहे हैं मैं तेरी उधर ही आ जा टेबल पे उधर उधर ही आ जा उधर ही बैठ जाते अगर बैठना कहाँ है यहाँ बैठ पंखा चलाता हूँ भाई साहब मेरे तो गुस्से भी हो जाते हैं तेरे डर के रहना पड़ता है ना तो क्या करेगा तू पार्क में जाके पानी मेरी बात सुनिए यार स्पोर्ट्स शूज डाल दे यार स्लिप करेगा प्लीज पानी है नहीं इसमें चल जाके भर लेगा आप पे मैं भर दूं दे सुन ये पकड़ फिर तू वीडियो बनाएगा क्या? वीडियो बनाएगा पापा को देखते रहना पूरे दिखने चाहिए पापा देख ही ना चिच्चू क्या चिच्चू भाग के जा भाग के जा भाग के जा भाग के जा और ये हम जा रहे हैं पार्क पानी के साथ चल जा इस बच्चे को आप भागते हुए देख रहे हैं जो घर पे सिर्फ कार्टून देख रहा था कुछ देर पहले अगर इसे पार्क ना लाया जाए तो ये सारा दिन घर पे बेड पे लेटे लेटे कार्टून देखने में बिता सकता है क्योंकि लॉकडाउन ने सभी की आदतें बिगाड़ दी हैं घर पे बैठे बैठे बच्चों का ज़्यादा बुरा हाल है तो बच्चों को एक्टिविटी करना बहुत ज़रूरी है लटक के दिखा हाँ डरता नहीं है तू अभी यहाँ से जंप कर चल नीचे जंप कर चल कर डरपोक बच्चा चल कर जंप 1 2 3 जंप कर चल अरे कर दे यार कुछ नहीं होता मैं पकड़ लूँगा आके हाँ अरे नहीं तू आ जा ना जंप कर ले कुछ नहीं होता अपने आप से जंप कर ध्यान से बस जंप कर दे पैरों के ऊपर चल चल यार डर क्यों रहा है ये देखो डरपोक बच्चा सब कहेंगे डरपोक बच्चा है ये कल क्यों आज करके दिखा अरे यार करके दिखाना जंप चल करके दिखा जल्दी से प्लीज प्लीज चल एक स्टेप नीचे होके करके दिखा दे एक स्टेप नीचे होके अरे पीछे से नहीं उल्टा आगे से ऊपर आ ऊपर आ ऊपर आ ऐसे तो उल्टा गिर जाएगा बेटा चल जंप कर अब यहाँ से यहीं से जंप कर दे आगे की तरफ चल ओ वाह वानी तो पैर पे थोड़ा सा तो लगेगा ना
कहाँ पे है चिड़िया का घोंसला? ओ तो अब चिड़िया का घोंसला तो चले गया, यहाँ पे चिड़िया है ही नहीं। चिड़िया हाँ, तेरे जैसे बच्चे यहाँ पे आके उसको तंग करते होंगे ना, चिड़िया फिर अपने अपने बेबी को लेके चलेगी, है ना? तेरे जैसे बच्चे, तूने नहीं किया होगा, तेरे जैसे बच्चों ने किया होगा। मैं अब अपने एक फ्रेंड को फोन करूंगा, वो आएगा, हम वहाँ पे बैडमिंटन खेलेंगे, इसीलिए हम रैकेट लेके आए हैं। यो अर्णव गोस्वामी गाली तो इसको सजा के तौर पे पहले बार में 10 बारे 10 पुशअप, अब सेकंड टाइम पे इसको 20 लगाने पड़े हैं और थर्ड टाइम में अब ये लगेगा 30। तो गाली दे के देख, अब तेरे मुंह से गाली निकले सही। 20 ये इसकी बहन है, सही बोल रही है, घर पे भी इससे करवाया कर। हाँ जी वानी, उधर जाना है आपको, चलो भाग के भाग के भाग के तेज। ये देखो एक वानी तेरे बिचारे, तेज भाग तेज वानी तेज। वो देख पहुंच गई वो, क्या बात, पस्त हो गए तुम्हारे हथियार। हाँ चलो आओ खेलने जरा। वानी अपने दोस्त के साथ खेल रही है और उसके दोस्त को खेलना नहीं आ रहा, वानी बहुत दुखी हो चुकी है। ये उसके दोस्त को खेलना नहीं आ रहा, उसको सर्विस नहीं करानी आ रही, इन्होंने साइड चेंज कर ली है। और जो उधर प्राणी दिख रहे हैं आपको पीछे की तरफ, इनको गालियों पे सजा देते हैं मैं। हम पार्क से वापस आ चुके हैं और ये वानी थकी हुई ऊपर जा रही है। ये मैडम ने बोतल तोड़ दी कांच दी कॉफ़ी दी, सारी कॉफ़ी वेस्ट हो चुकी है, ते हुण सफाइयां मैं करके हटिया। ये तां दिखावे नू है, बची खुची जिहड़ी बची है कॉफी पी लांगे आपां हुण मिलके। मैं कर चुक्या सी सफाई, चलो हाँ तुसी वीडियो दे विच आना चाहुंदे हो मैं सफाई। आपां देखदे वाणी की करदी पई है, वाणी एज़ यूज़ुअल फोन ते लगी होनी है। आ देखो साडा काका की करदा सी, की करदा सी पुत, आ खाया जा रहा है मस्ती नाल, फोन लैके बह गए। तो गाइज फस्ट टाइम यह ब्लॉग बनाया है, तो अज के लिए इन्ना ही बहुत है, अज का दिन अपना पूरा हो चुके, नाइट हो चुकी है, जिनी भी मेरे तो वीडियो शूट हुई है, हले मैं एडिट भी करना है जो कि मेरे लिए बहुत टफ कम है। और मैं बस यही कहूँगा कि यार प्लीज़ मेरे चैनल में लाइक सबसक्राइब तो शेयर जरूर करो, जो थोड़ा मेरी वीडियो चंकी लगती है, मेरा ब्लॉग चंगा लगता है, इदा ही फिर होर भी कोशिश मेरी जारी रहेगी। चलो लेट्स सी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।